फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे हार्ट के पेशेंट्स या हार्ट अटैक के पेशेंट्स को लाउड साउंड से फ़र्क पड़ता है नहीं। काफ़ी हमारे हार्ट पेशेंट्स हैं जो पार्टीज़ वगैरह में जाते हैं और वहाँ पे लाउड म्यूज़िक होता है, डीजेज वगैरह होते हैं, लाउड बेस का म्यूज़िक होता है। वैसे पेशेंट में कई बार लोगों को घबराहट होती है और लोगों को लगता है कि लाउड म्यूज़िक उनके लिए डेंजरस है नहीं। एक्चुअल में ये फैक्ट है और लाउड म्यूज़िक का एक्सपोजर हार्ट पेशेंट्स के लिए काफ़ी डेंजरस हो सकता है, खासकर अगर 70-80 डेसिबल से ज़्यादा का म्यूज़िक और बहुत ज़्यादा बेस हो, बहुत ज़्यादा थंपिंग इफेक्ट हो म्यूज़िक का, तो हार्ट पेशेंट्स के लिए थोड़ा डेंजरस हो सकता है। हार्ट में अरिथमियास ट्रिगर कर सकता है म्यूज़िक की वजह से। और खासकर अगर इरिटेटिंग लाउड म्यूज़िक हो या लाउड साउंड हो तो उसकी वजह से लोगों में एंग्जाइटी डेवलप हो सकती है, डिप्रेशन डेवलप हो सकता है, कई बार स्ट्रेस जैसे एंग्जाइटी साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स भी डेवलप हो सकते हैं, जिसकी वजह से भी हार्ट अटैक ट्रिगर हो सकता है और ब्लड का क्लॉटिंग टेंडेंसी इंक्रीज हो सकता है। कानों को और बाकी बॉडी को तो इफेक्ट करता ही है, इसलिए हार्ट पेशेंट्स को कंटिन्यूसली बहुत लाउड साउंड को एक्सपोज नहीं होना चाहिए।